अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, और आप लोग देख रहे हैं रिव्यू इन द हाउस। और आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ 115 प्लस स्मार्ट बैंड। आज हम करेंगे इसका रिव्यू प्लस अनबॉक्सिंग। सो ये बेसिकली हमें कुछ इस तरह की बॉक्स के अंदर प्रोवाइड किया जाता है और इसका करते हैं हम ओवरव्यू। तो इसकी जो बैटरी टाइमिंग है वो कि 1 to 2 वीक्स हमें प्रोवाइड की जाती है, जो कि काफ़ी लॉन्ग बैटरी टाइम है। और इसकी जो चार्जिंग टाइम है वो 1 से 2 आवर के अंदर कम्प्लीटली चार्ज हो जाता है। और इसका जो स्ट्रिप क्वालिटी मटेरियल है वो TPU प्लास्टिक मटेरियल में प्रोवाइड किया गया है। और इसके अंदर हमें 0.96 इंच की स्क्रीन देखने को मिल जाती है, जिसका रिज़ल्ट काफ़ी बेहतर है। सो हम करते हैं पहले इसका अनबॉक्स। और इसके साथ हमें देखने को एक यूज़र मैनुअल देखने को मिल जाता है, जो कि एक बहुत एवरेज क्वालिटी के अंदर प्रोवाइड किया गया है। अब हम आते हैं अपने मेन प्रोडक्ट की तरफ, जो कि 115 प्लस स्मार्ट बैंड है। सो ये बेसिकली हमें कुछ इस तरह की लुक प्रोवाइड करता है। और बैक पे हमें इसका एक हार्ट रेट सेंसर देखने को मिल जाते हैं। फ्रंट की LCD, बॉटम पे हमें एक इसका टच सेंसर देखने को मिल जाता है। तो हम करते हैं इसको टर्न ऑन। और अगर इसके टच सेंसर्स की बात की जाए तो ये काफ़ी क्विक रिस्पॉन्सिव है, काफ़ी अच्छा इसने रिस्पॉन्ड करा है। मैंने M2, M3, M4 एंड M5 स्मार्ट बैंड को भी अनबॉक्स करा है, लेकिन उनके जो टच सेंसर्स है वो बहुत स्लो रिस्पॉन्ड करते हैं। इसके टच सेंसर्स ने काफ़ी क्विक रिस्पॉन्ड करा है, ये इसका प्लस पॉइंट है। और साथ ही साथ इसका जो स्क्रीन डिस्प्ले हमें प्रोवाइड किया जा रहा है वो भी काफ़ी हद तक बेहतर डिस्प्ले हमें प्रोवाइड किया जा रहा है। और इसके साथ ही हमें देखने को मिल जाता है हार्ट रेट सेंसर जिसमें प्रोवाइड है। इसके अंदर फुट काउंटिंग हमें प्रोवाइड की जाती है और इवन के हमें बैटरी परसेंटेज भी प्रोवाइड करता है। सो इसका जो पेयरिंग का मेथड है वो भी बहुत सिंपल है। जस्ट आपने एक योहो नाम की एक एप्लीकेशन है वो आप अपने सेल फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करें, जो कि कुछ इस तरह की हमें लुक प्रोवाइड करती है। ये योहो ऐप है, इसका जो पेयरिंग का मेथड है वो जस्ट आपने राइट पे सेंटर क्लिक करना है। और जो इसकी डिवाइसेस के अंदर आपने जाना है तो इस तरह ये लिखी आती है। ये मैंने ऑलरेडी पेड कर चुका हूँ। सो ये यहाँ पेड हो चुकी है और ये ऑटो टाइम सेविंग है, मतलब जो टाइम आपके मोबाइल पे हो रहा होगा वही टाइम इस पर डिस्प्ले होगा। और ये तमाम नोटिफिकेशन जो ये आपके सेल फ़ोन पर आती हैं वो ईज़िली इसमें प्रोवाइड होती हैं। सो हम बेसिकली कुछ इसके फ़ीचर्स की बात कर लेते हैं। इसका जो मुझे सबसे बेहतरीन फ़ीचर लगा है वो फ़ीचर ये है कि जस्ट इसका जो एक्टिव ऑन रिस्ट बेस पे है, मतलब आपने जस्ट विदाउट क्लिकिंग आपने अपनी ये रिस्ट वॉच है, आपने इसको जस्ट अपने फेस की तरफ करना है और ये टर्न ऑन हो जाती है, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। और इसके मज़ीद जो फीचर्स हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। इसके अंदर हमें नोटिफिकेशन देखने को मिल जाती हैं, जो कि इनकमिंग कॉल नोटिफिकेशन हैं, जो कि जस्ट ये वाइब्रेशन के ज़रिए हमें प्रोवाइड की जाती है। और इसके अंदर SMS हैं, हमें SMS की नोटिफिकेशन ईजिली विजिबल होती है। WeChat है, फेसबुक है, ट्विटर, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, लाइन, तमाम नोटिफिकेशन ईजिली इसमें आ जाती हैं। और अगर इसके डिस्प्ले की बात की जाए तो काफ़ी हद तक डिसेंट हमें लुक प्रोवाइड की गई है। और इसका जो क्लॉक इंटरफेरेंस टाइम है, मतलब जिसका क्लॉक का जो इंटरफेरेंस है वो हम डायल इजीली चेंज कर सकते हैं। जस्ट आपने 3 सेकंड तक इसके टच सेंसर्स को प्रेस करके रखना है और ये डायल इस तरह चेंज हो जाता है। और इसके अंदर 2 ही डायल हमें फ़िलहाल प्रोवाइड किए गए हैं, जो कि काफ़ी डिसेंट डायल्स हमें प्रोवाइड किए गए हैं। और इसका जो फ्रेमवेयर अपग्रेड की अगर बात कर ली जाए तो इसका जो फ्रेमवेयर अपग्रेड है वो ऑटोमेटिक अपग्रेड है। जस्ट आपको 4G या वाईफाई कनेक्शन रिक्वायर्ड है, जो कि ईजिली आपके बैंड के साथ पेयर होकर ऑटो अपग्रेड वर्जन हो जाता है। और अगर इसके प्राइस स्टैटिक्स की बात कर ली जाए तो ये विदिन हमें 899 रुपीज़ के अंदर ईजिली अवेलेबल हो जाती है। और अगर इसकी चार्जिंग की बात कर ली जाए तो ये जस्ट हमें इसका जो स्ट्राइप है ये मैंने रिमूव करना है इस तरह, जो कि ईजिली रिमूव हो जाता है। और अपने कोई भी एडॉप्टर के ज़रिए हमने इसको प्लग इन कर देना है और ये ऑटोमेटिकली चार्ज पे लग जाता है। और इसके स्ट्रिप पैनल जो है इसके डाउन साइड है। और आज की इस वीडियो के लिए इतना ही। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, तो इसको लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और हाँ, एक बात और मैं तो ये कहूँगा कि आप जो भी चीज़ मार्केट से बाय करें इसका रिव्यू हमारे यूट्यूब चैनल पर ज़रूर देखें, ताकि आप किसी किस्म के कोई धोखे में ना रहें। और अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।